जमन देखिए करते हैं मोहब्बत, इनसे सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर। मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। 119 तक एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं? मेरी बात, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं? हम इनको सपोर्ट कर रहे हैं। सरफराज ने बेसिकली धोखा दे दिया, उससे बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन मेरे हिसाब से सरफराज साहब को लीडरशिप देखो, को पता है की करना है की नहीं करना, बैटिंग करनी बॉलिंग करनी है, मौसम है की है। मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दे, मैं इस दुनिया से छुट्टी चाहता हूँ। नहीं जज्बाती ना टिक्की पूरी ठोक ठोक रखदा, डेंजर ते जानलेवा शौक रखदा, दूरी फुੱਟ ਦੀ बना के ऐ मंडीर खड़दी, डब विच भर के गलाउक रखदा।